बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप तमाम भी खैरियत से होंगे। आज मैं विंटर स्पेशल क्रैब सूप बनाती हूँ। इसके लिए हाफ़ kg क्रैब ली हूँ। इसे नंड भी कहते हैं। ये क्लीन करके और वॉश करके रख दी हूँ। इसके लिए ऑनियन 1, रेड चिली 4 पीस, ज़ीरा 1 टेबल स्पून, पेपर 1 टेबल स्पून, कोरिएंडर सीड 1 टेबल स्पून, ये तमाम डालकर अच्छी तरह 1 मिनट के लिए भून लेती हूँ। भूनने के बाद थोड़ा सा गरम जाने के बाद इसको मिक्सर में डालती हूँ। इसके साथ ये ग्रीन चिली, ऑनियन, गार्लिक ऐड करके इसको दरदरा सा पीस लेती हूँ। इस तरह से पीसना चाहिए। अब ये सूप मैं कुकर में बनाती हूँ। 2 टेबल स्पून ऑयल डालती हूँ। ऑयल गर्म होने के बाद जो मसाला हम दरदरा सा पीस कर रखे थे वो ऐड करती हूँ। इसको अच्छी तरह मैं 1 मिनट तक भून लेती हूँ ताकि इसमें जो कच्चापन रहता वो ख़त्म हो जाएगा। अच्छी तरह मैं भून लेती हूँ और इसमें ऐड करती हूँ चॉप्ड किया हुआ टमाटर ऐड करके इसको भी थोड़ी देर भून लेती हूँ। और इसमें ऐड करती हूँ जो क्लीन किया हुआ क्रैब, इसमें ऐड करती हूँ। इस मसाले में इसको अच्छी तरह भून लेती हूँ और इसमें ऐड करती हूँ हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर और थोड़ा सा हस्बे ज़रूरत नमक ऐड करके इसको और अच्छी तरह भून लेती हूँ। अच्छी तरह भून लिया और इसमें पुदीना, हरा धनिया, करी लीव्स तमाम ऐड करके अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूँ। अच्छी तरह भून गया। अब मैं इसमें 1.5 लीटर पानी ऐड करती हूँ। इसको हम बॉईल होने के लिए छोड़ देते हैं। कि अच्छी तरह बॉईल हो रहा है और इसमें ऐड करती हूँ पिंच ऑफ हींग ऐड करके इसको लिड क्लोज करके 5 विजिल के लिए छोड़ देती हूँ। 5 विजिल हो गया। अब हमारा स्पाइसी क्रैब सूप तैयार हो गया। आप अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें तो फ़ौरन सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें, बेल आइकन को भी हिट करें, मेरी हर आने वाली न्यू रेसिपी और व्लॉग आप तक पहुंच सके। लाइक के बटन को हिट करें, अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव को शेयर करें। आज का ये स्पाइसी क्रैब सूप आपको कैसा लगा? अब मैं सर्विंग प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये बहुत ही टेस्टी से होगा और सर्दी और ज़ुकाम के लिए बहुत ही मुफीद होगा। आप भी ज़रूर से ट्राई करें और कमेंट बॉक्स में बताइए आज का ये स्पाइसी क्रैब सूप आपको कैसा लगा। आपके कमेंट पढ़ना मुझे अच्छा लगता है। इंशाअल्लाह एक न्यू रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ। अल्लाह हाफिज़।